हुआ कुछ जिक्र तेरा यूं कि शाम भी सबरने लगी है। सिर्फ तेरे एक नाम से हर तरफ खुशबू बिखरने लगी है। फसाना इश्क है, जरा आराम से सुनाएंगे। है यकीन तो यही कि जितना है साथ मोहब्बत से निभाएंगे। हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। दिस इज मारिफ अली और आप सुन रहे हैं FM 106.2। आपका मेरा साथ रहेगा अब से 2 घंटे तक। आप मुझसे बात कर सकते हैं, मुझे कॉल कर सकते हैं। मुझे फोन करने के लिए डायल कीजिए 0800 111 000। बात करते रहिए क्योंकि बात करना जरूरी है।